फ़िल्टर वगैरह भी चेंज करा लेना। बाइक सर्विसिंग बहुत ज़रूरी है, और नहीं तो आप 25,000 का खर्चा लग सकता है आपको। इंजन का जो ऑयल होता है वो आई थिंक कम होता गया और शायद ख़त्म ही हो गया था। सिलेंडर किट है ये, सामने दिख रहा होगा आपको। कलर देख के समझ जाओ आप। ये देखो थोड़ा नया सा है, ऊपर देखो पुराना वाला है। तो ये सिलेंडर किट होता है ये सामने। तो ये चेंज हुआ था, और उसी इंसिडेंट के बाद वाली आवाज़ भी आपको सुना देता हूँ। तो कुछ ऐसी आवाज़ आ रही है इसकी अभी। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। तो गाइज आज काफ़ी मतलब सही दिन है, क्योंकि आज के दिन हम अपनी बाइक लेने जा रहे हैं। आप सामने देख सकते हो V4 है ये, R1M मतलब R15M। तो गाइज इसी से जाएंगे आज हम। मैं देख लेता हूँ कैमरा चालू है कि नहीं। सही है। तो गाइज आज चलते हैं, देखते हैं अपनी बाइक बनी या नहीं। बाकी जो भी होगा उसका डिटेल मैं आपको बताऊँगा। तो अभी आपको मिलता हूँ मैं डायरेक्ट उधर ही, क्या कहते हैं, सर्विस सेंटर पे। और आज से हमारे साथ आया बंटी, ये देखो। फिर अब चलते हैं। सो गाइस आप देख रहे होगे कितने दिनों बाद मैं इस बाइक पे मोटो व्लॉग कर रहा हूँ। तो इस पोस्टर से तो आपको समझ आ ही गया होगा कि कौन सी गाड़ी है और किसकी गाड़ी है। तो गाइस फाइनली अपन गाड़ी लेके तो आ गए। कल रात को एक्चुअली क्या हुआ ना कि रात ज़्यादा हो गई, शाम मतलब, और अंधेरा हो गया था। तो उस समय तो हमारा ये कैमरा कुछ काम आता नहीं है ना, गोप्रो तो है नहीं कि आपको दिखा सको रात को भी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कल ही मना लूँ, क्योंकि रात को भाई क्वालिटी दिखेगा नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तो मैंने सोचा ठीक है कल ही बनाते हैं। तो भाई ये अगला दिन है। कल रात को हम लोग बाइक लेके आ गए थे, और मैंने चलाई भी काफ़ी ज़्यादा कल। देख सकते हो माइलेज कितना ज़्यादा दे रही है, 53 का दिखा रही है। वैसे कल 56 से भी अबव थी, ऑलमोस्ट 57 के आसपास थी कल। तो ठीक है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा हो गया है। बस थोड़ा सा लीनियर पावर सा लग रहा है मेरे को, पहले जैसा नहीं उठ रही है। जैसा मैं आपको बताया था, मेरी पावर ज़्यादा बढ़ रही थी गाड़ी की। पता नहीं कैसे हो रखा था, या फिर मिथ होगा, आई डोंट नो। तो जो भी हो, हम तो अपने बाइक लेके आ गए वापस। अब जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया कि कल गए थे, आज लेके आए। और इसका जो भी प्राइस आपको मतलब आपको जैसे कि मैंने बताया था कि 3 महीने पहले ख़राब हुई थी गाड़ी, तो इसमें खर्चा भी काफ़ी आया है इस बार। तो आपको जो भी खर्चा आया वो मैं सारा लिस्ट वाइज आपको दिखा देता हूँ। ये स्क्रीन पे आप देख सकते हो। तो भाई इतना तो अनएक्सपेक्टेड था मेरे लिए, बट क्या करें, आ गया तो आ गया। गाड़ी तो लेनी थी ना वापस, ले आए जैसे तैसे कब खैर कोई बात नहीं, इसको छोड़ो। अभी फोकस करते हैं अपना मोटो व्लॉग पे, है ना। अब मोटो व्लॉग हम लोग कोशिश करेंगे रोज़ रोज़ बनाएं। रोज़ नहीं तो एक दिन छोड़ के बनाएंगे, कुछ नहीं होता। अल्टरनेट डेज में भी सही रहता है व्लॉग। रोज़ रोज़ कौन ही देखेगा। वैसे मैं सोचता हूँ क्वालिटी व्लॉग्स बनाने का, बट पता नहीं कैसी बनती है, तो आप ही जानते होगे। बट चलो ठीक है, अभी इतना ही रखते हैं इस वीडियो को। बाकी अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना गाइस। मिलते हैं एक अच्छे से व्लॉग में नेक्स्ट टाइम, अगले वीडियो में। टन तो भाई फाइनली अपनी गाड़ी वापस आ चुकी है, ऑलमोस्ट 3 महीने बाद, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। खैर जो होता है वो शायद अच्छे के लिए ही होता है, सब यही बोलते हैं। तो गाइस फाइनली अपनी बाइक वापस तो आ ही गई है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। कंडीशन ठीक ठाक है अभी भी, वैसे ही जैसे गया था। थोड़ा बहुत इंजन में काम आया था। और गाइस मैं आपको बता दूं, इसका हाफ इंजन का काम हुआ था। और जो लोग नए देख रहे हैं उन लोगों के लिए बता दूं कि ये गाड़ी 3 महीने पहले मतलब इसके ना इंजन में कुछ टिक टिक से आवाज़ आ गई थी। इसकी वजह से हमको इसको सही करवाने के लिए सर्विस सेंटर देना पड़ा था। बट हमने 1 महीना पहले ही दिया था। 3 महीने से तो गाड़ी घर में ही थी, मतलब ऑलमोस्ट 3 महीने हुए हैं। तो जिसमें से 2 महीने तो गाड़ी घर में खड़ी रही, और 1 महीना सर्विस सेंटर में थी। तो गाइज़ सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये गाड़ी में प्रॉब्लम इसलिए हुआ था क्योंकि इसका मोबिल जो होता है वो ख़त्म हो गया था, और मैंने ध्यान नहीं दिया, जिसकी वजह से इंजन में कुछ कुछ चीज़ ख़राब हो गया, कुछ पार्ट्स ख़राब हो गए। उसका मैं आपको लिस्ट दे दूँगा, फ़ोटो खींच के कहीं ना कहीं लगा दूँगा इस वीडियो में। तो आज देख सकते हो गाइस, कल ही लेके मैं आया। और बात करें गाइस इसकी परफॉर्मेंस की, तो अभी फ़िलहाल तो मैंने इसको ज़्यादा खींचा नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि इंजन अगर कुछ थोड़ा बहुत काम हुआ है अगर इंजन में, हाफ इंजन में बेसिकली, तो एक अपना भी वो होता है कि खुद हम लोग ध्यान दें कि गाड़ी ज़्यादा ना खींचे। अभी स्टार्टिंग में 1 महीना तक इसको मैं धीरे ही चलाऊँगा। अबे साले, उसके बाद देखूँगा कि कुछ परफॉर्मेंस में गिरावट आई है या बढ़ा है या फिर सेम ही है कुछ भी।
तो 1 महीने बाद ही पता चलेगा। खैर लेकिन अभी तक तो जो चलाया तो काफ़ी स्मूथ थी गाड़ी, पहले से थोड़ी ज़्यादा ही स्मूथ लग रही है, क्योंकि हाँ सर्विस के बाद होता ही है स्मूथ तो कोई भी गाड़ी। तो बस वही है, बाकी गाड़ी देख सकते हो आप। और इसमें सिलेंडर किट भी चेंज हुआ है गाइस, देख सकते हो नीचे सिलेंडर किट है, ये सामने दिख रहा होगा आपको। कलर देख के समझ जाओ आप, ये देखो थोड़ा नया सा है, ऊपर देखो पुराना वाला है, तो ये सिलेंडर किट होता है ये सामने, तो ये चेंज हुआ था। और बाकी प्राइस लिस्ट तो मैं आपको दिखाई दूंगा, फ़ोटो लगा दूंगा कहीं ना कहीं, बाकी देख लो। और सर्विस वाले ने बोला था कि 1 महीने बाद लेके आना, और इसका मतलब वो देखेंगे, बस चेकअप करेंगे कि क्या क्या सीन है, और इसका मोबिल चेक करेंगे और चेंज करेंगे शायद, बस वही है। तो ये वीडियो मतलब इसीलिए था कि मैं आपको बताना चाह रहा था कि गाड़ी आ गई है फाइनली। अब रोज़ डेली कुछ ना कुछ कंटेंट बनाने की कोशिश करूँगा मैं, और आपको दिखाना चाहूँगा, तो बने रहे ऐसे ही। और तो भाई मैं एक चीज़ तो आपको बताना ही भूल गया, इसकी आवाज़ सुनाना भूल गया मैं आपको, तो उसी इंसिडेंट के बाद वाली आवाज़ भी आपको सुना देता हूँ। तो कुछ ऐसी आवाज़ आ रही है इसकी अभी, मतलब पहले ऐसी हो गई है गाड़ी, कोई टेंशन की बात नहीं है। बस एक इशू हो रहा है इसमें, पता नहीं, जैसे हम लोग एक्सीलेटर छोड़ रहे हैं ना, पूरा ऐसे हो जाता है जब, तो बंद हो जा रही है, पता नहीं क्या दिक्कत हो रही है। अगले सर्विस में दिखा दूंगा 1 महीने बाद जब, या कभी भी जाके दिखा दूंगा। बाकी गाइस इतना ही था आज का वीडियो, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना आपका मन हो तो। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल देन बाय बाय। मौला तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू दे हर गाली पे ताली, इसकी कदम कदम रखवाली, मैं रौंद लाज की सोच सोच के क्यों है आफत डाली, तूने नाम रब का नाम साईं, अली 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 अली।